हेलो दोस्तों, मैं चंदन और आप देख रहे हैं चंदन टेक एंड ब्लॉग। दोस्तों, आज हम रिपेयर करेंगे 4.1 चैनल होम थिएटर। इसमें की प्रॉब्लम ये है, आवाज़ तो आ रही है, आवाज़ सही नहीं आ रही है, आवाज़ में खरखराहट आ रही है। और इसमें प्रॉब्लम ये है कि आवाज़ सही तरीके से बज नहीं रहा है इसमें स्पीकर, और बहुत ही ज़्यादा इसमें आवाज़ आ रही है खरखराहट की। दोस्तों, आज हम इसे रिपेयर करेंगे और आपको दिखाएंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए दोस्तों, मैंने इसे चेक किया और इससे मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। सारे स्क्रू पहले ही ओपन कर लिया था, एक दो बाकी था जो कि आपको दिखा सकें। और दोस्तों, वीडियो थोड़ा सही तरीके से बन नहीं पाया, लेकिन मैं आपको अच्छे तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, मैंने इसे ओपन कर दिया और इसमें 4 आईसी लगी हुई हैं, ऑडियो आईसी, जो कि इसमें 2 आईसी हैं 2030 और 2 आईसी लगी हुई हैं 2050। तो इसमें 2 आईसी जो 2030 हैं वो छोटे स्पीकर के लिए, जो ट्रेवल के लिए होता है, और 2 आईसी लगी हुई हैं बेस के लिए 2050। देखिए, इसे मैं चेक कर रहा हूँ प्रॉब्लम आखिर है कहाँ से। तो मैं इसे पूरे अच्छे तरीके से चेक कर रहा हूँ, जिसमें प्रॉब्लम तो और कहीं कनेक्शन वगैरह में कोई दिक्कत नहीं है, सप्लाई भी ओके है। लास्ट में ऑप्शन आता है आईसी के, और जब मैंने इसके बेस का कनेक्टर जो हटाया, बेस का जो वायर लगा होता है जिस आईसी से, उसको हटा के मैंने जब चेक किया तो इसमें कोई हमिंग, कोई खरखराहट की आवाज़ नहीं थी। तो इससे क्लियरली पता चलता है कि प्रॉब्लम है सब कुछ डायग्नोस करने के बाद दोस्तों पता चला इसकी जो बेस की आईसी हैं 2030, उसमें ही प्रॉब्लम है। और इसे मैं फाइनली एक बार और चेक कर रहा हूँ, जो कि उससे क्लियर हो सके। मैंने बेस का जो वायर है, बेस स्पीकर का, वो वायर निकाल दिया है और उसके बाद मैं इसे चेक कर रहा हूँ। दोस्तों, मैं आपको आवाज़ सुना नहीं सकता, जो कि प्रॉब्लम आती है कॉपीराइट आने की, तो इसलिए मैं चेक कर रहा हूँ। और सब कुछ चेक करने के बाद वही क्लियर होता है जो कि प्रॉब्लम आती है इसमें। जो बेस के लिए जो आईसी लगी हुई है 2050, उसी में प्रॉब्लम आती है सर। ये बेस की आईसी ख़राब होने का कारण होता है दोस्तों, अक्सर कस्टमर लोग जो होते हैं फुल बेस फुल साउंड में यूज करते हैं, और सप्लाई जो होती है घरों की अप एंड डाउन होती है, उसके कारण ये बेस आईसी जो होती हैं लगी हुई बेस पे, जो उसमें प्रॉब्लम आ जाती है। और इसमें बेस के लिए डबल आईसी यूज की गई है, जो कि एक भी आईसी में प्रॉब्लम आएगी तो बेस में प्रॉब्लम आने लगती है, बेस सही तरीके से काम नहीं करता। उस चीज़ को हम डायग्नोस कर रहे हैं, और डायग्नोस करने के बाद क्लियर पता चलता है कि इसकी बेस आईसी ही प्रॉब्लम में है। तो दोस्तों, हम इस बेस आईसी की दोनों पिनों पे चेक करने के बाद क्लियर ये होता है कि दोनों को ही चेंज करें। अगर एक को भी चेंज करेंगे चेक करने पे कि एक पे भी हो जाए, लेकिन ऐसा क्लियर नहीं हो पाता है, क्योंकि दोनों आईसी का पॉइंट एक ही जगह पे जॉइंट होता है, जो कि स्पीकर के लिए जाता है, बेस स्पीकर के लिए। तो चेक करने के बाद क्लियर यही होता है दोस्तों कि दोनों आईसी को हम चेंज करें। देखिए दोस्तों, अब इस आईसी को हम चेंज करेंगे। देखिए, अब इस आईसी को हम सोल्डर के द्वारा और डिसोल्डर पंप के द्वारा अच्छे से इसको डिसोल्ड करके निकालेंगे कि इसका प्रिंट वगैरह टूटे ना। देखिए, इसको हम निकाल रहे अच्छे तरीके से। इसी तरीके से हम दोनों को चेंज करेंगे। लेकिन मैं क्या करता हूँ, इसको निकालने के बाद एक बार और चेक करता हूँ कि शायद एक पे भी वर्क करता रहे, वर्क हो। लेकिन फाइनली मैं जब निकाला इसे तो वर्क नहीं किया, क्योंकि इसके दोनों सिरे आपस में जुड़े हुए हैं एक से एक,
एक आईसी से जो आउटपुट बेस के लिए जाता है और दूसरा आईसी से के लिए जो आउटपुट बेस के लिए जाता है, दोनों एक ही के साथ जुड़े हुए हैं। देखिए दोस्तों, जब मैंने अच्छे से इसको डिसोल्ड कर लिया आईसी को, अब इसके स्क्रू को जो है कसा हुआ इसमें प्लेट के साथ, इसे मैं निकाल रहा हूँ। देखिए ये बाहर निकाल दिया मैं, और आईसी का नंबर आपको बता चुका हूँ, आईसी TDA 2050। और जो दो आईसी और हैं वो छोटे छोटे जो स्पीकर होते हैं, ट्यूटर होते हैं उसके, उसमें लगी हुई हैं 20-30। इसमें चाहे तो दोस्तों 20-30 ही लगाकर हम चला सकते हैं, लेकिन क्वालिटी वो उतनी अच्छी नहीं आएगी बेस की, इसलिए 20-50 यूज किया गया है, क्योंकि 20-50 की क्वालिटी 20-30 के बदौलत अच्छी होती है, दमदार होती है। देखिए दोस्तों, मैं दूसरे वाले को भी निकाल रहा हूँ अब डिसोल्डरिंग वायर के थ्रू। इसको हम अच्छे से, इसके भी जितने भी पॉइंट हैं इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। देखिए जिस तरीके से हम निकाल रहे हैं। दोस्तों, जो हमारे चैनल पे नए हैं, नए देखने वाले हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। इसी प्रकार की और भी वीडियो रेगुलर आती रहेंगी, बस आप लोग सपोर्ट करिए, और हर एक प्रकार की टेक्निकल वीडियो आपको मिलती रहेंगी। इस चैनल पे आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा दोस्तों। बस चैनल को सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसको डिसोल्डर वायर के थ्रू हम अच्छे से इस पे जो सोल्डरिंग लगा रहता है, रांगा जो होता है, उसे हम अच्छे तरीके से डिसोल्ड कर रहे हैं। और इसे अच्छे तरीके से डिसोल्ड करने के बाद इस आईसी को भी हम बाहर निकालेंगे, और उसके बाद हम नई आईसी इंस्टॉल करेंगे इसमें दोस्तों। देखिए दोस्तों, अच्छे तरीके से हम निकाल रहे हैं इसको। दोस्तों, हमारे चैनल को सपोर्ट करिए। आपको हमारे चैनल पे हर एक प्रकार के, हर एक तरीके की टेक्निकल वीडियो, टोटल रिपेयरिंग आपको मिलती रहेंगी। और दोस्तों, मैं लाइव भी आता हूँ, तो लाइव में भी आप जुड़े ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, और जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसे मैं लाइव में भी बताने की कोशिश करूँगा। देखिए दोस्तों, डिसोल्डर वायर से मैंने इसे अच्छे से क्लीन किया, और जो थोड़ा बहुत लगा रहता है इसमें रांगा, उस पॉइंट को भी मैं डिसोल्डर पंप के द्वारा क्लियर कर रहा हूँ, साफ़ कर रहा हूँ। और क्लियर करने के बाद इसे भी मैं, इस आईसी को भी मैं बाहर निकालूँगा। दोस्तों, मैं आपको इस तरीके से रिपेयरिंग सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे कि आप लोग भी सीखें, समझें उस चीज़ को कि किस तरीके से रिपेयरिंग की जाती है। इस तरीके की वीडियो दोस्तों अब रेगुलर आएंगी, और डिटेल वीडियो आएंगी, जो कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। दोस्तों, हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। देखिए, इस आईसी को भी मैंने निकाल दिया है। अब उसके बाद मैं आपको अच्छे तरीके से इसे जूम करके भी दिखाऊंगा कि आईसी नंबर क्या है। देखिए दोस्तों, अच्छे तरीके से देखिए दोस्तों, ये आईसी हैं। आईसी का नंबर मैं आपको अच्छे तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आईसी नंबर है 2050। देखिए दोस्तों, देखिए देखो, D2050। यही आईसी शॉर्ट हो जाने के कारण होता है। देखिए, ये नई आईसी है जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, और इस आईसी को हम इसमें अच्छे से इंस्टॉल करेंगे। देखिए दोस्तों, अब इस आईसी को हम इसमें फिट कर रहे हैं अच्छे तरीके से, और ये दोनों आईसी को
लगाने के बाद इसको हम फिर से अच्छे से सोल्ड कर देंगे। देखिए दोस्तों इस होम थिएटर को मैं एक बार और रिपेयर कर चुका था। लगभग कस्टमर को बनाए हुए इस होम थिएटर को 1 साल से ऊपर हो गए थे। जो कस्टमर यूज कर रहा था, अच्छे से वर्क कर रहा था। तो कस्टमर की लापरवाही के कारण ही ये प्रॉब्लम आती है, जो कि उन लोगों को पता नहीं होता किस तरीके से यूज करना होता है। तो ये लोग हर एक चीज़ बेस और वॉल्यूम फुल करके यूज करते हैं, और सप्लाई जो होती है अप एंड डाउन होती है, तो उसी कारण ये प्रॉब्लम आती है। देखिए दोस्तों, अब इसको हम अच्छे तरीके से सोल्ड करेंगे। हर एक पॉइंट को अच्छे से साफ़ तरीके से, जो कि आपस में टच ना हो। देखिए दोस्तों, इसे हम सोल्ड कर रहे हैं। दोस्तों मैं लाइव भी आने वाला हूँ बहुत ही जल्दी, तो प्लीज़ जो नए लोग जुड़ रहे हैं, नए लोग देख रहे हैं वीडियो को, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, चैनल को लाइक करिए, कमेंट करिए, और जो भी प्रॉब्लम आती हैं आपको प्लीज़ कमेंट करिए। हम उस चीज़ को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और अच्छे से अच्छे आपको तरीके से बताने की कोशिश करूँगा। देखिए दोस्तों, एक आईसी को मैंने सोल्ड कर लिया, दूसरे को भी अच्छे तरीके से सोल्ड कर रहा हूँ। और दोस्तों चेक तो मैं कराऊंगा, लेकिन दोस्तों आवाज़ के साथ नहीं चेक करा पाऊँगा, क्योंकि कॉपीराइट आने की प्रॉब्लम हो जाती है इसमें। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, दोनों को मैंने लगा दिया। अब बेस वाले स्पीकर के पिन को इंस्टॉल करेंगे हम लोग, अच्छे से कनेक्टर को वहाँ बैठा देंगे, उसके बाद चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, ये पुरानी आईसी हैं जो कि ख़राब हो चुकी हैं। देखिए दोस्तों, अब इतना करने के बाद हम लोग इसे सप्लाई देकर चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने सप्लाई दिया। देखिए इसमें लाइट आ चुका है और अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है दोस्तों। इसको हमने मोबाइल को, होम थिएटर को ब्लूटूथ मोड पे सेट किया, और ये हम टैपिंग करके पॉइंट पे चेक कर रहे हैं कि हाँ बेस पे आवाज़ सही आ रही है कि नहीं आ रही है। और इसे चेंज करने के बाद कोई आवाज़ में खरखराहट, सरसराहट, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। देखिए दोस्तों, अच्छे से हमिंग आ रही है इसकी, अदर कोई आवाज़ नहीं है दोस्तों इसमें। इसी तरीके की दोस्तों चैनल पे हमारे हमेशा वीडियो आती रहेंगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, प्लीज़ सपोर्ट करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए। और भी तरीके की वीडियो आती रहेंगी दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद।